नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है टेक्नोलॉजी चैनल। दोस्तों यहाँ पर मेरे सामने है कैनन का इमेज क्लास LBP 6030 बोल रहे हैं। LBP 6030। दोस्तों इस प्रिंटर में यहाँ पर क्या प्रॉब्लम है आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर पावर ऑन करता हूँ, ठीक है। तो पावर ऑन करते ही यहाँ पर किस तरह का यहाँ पर प्रॉब्लम दिखाता है, क्या दिखाता है ये देखिए। यहाँ पर इस तरह से यहाँ पर इसका साउंड आ रहा है और यहाँ पर कहाँ पे हो रहा है, यहाँ पर ये वाला प्रॉब्लम है इसमें, ठीक है। तो दोस्तों साइड में यहाँ पर गियर में प्रॉब्लम हो रहा है, हो सकता है इस कंडीशन में। तो फटाक से हम यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर पावर ऑफ कर देना है। तो यहाँ पर फटाक से हम करेंगे ओपन, साइड वाला कवर को ओपन करेंगे। ये देखिए, तो दोस्तों यहाँ पर यहाँ पर देखते हैं। तो हम यहाँ पर देखिए प्रॉब्लम कहाँ पे है। तो दोस्तों फटाक मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर ये देखिए, यहाँ पर ये कहाँ पे से प्रॉब्लम है, फटाक से देखना पड़ेगा यहाँ पर, ठीक है। तो एक बार फिर से मैं यहाँ पर पावर लगाता हूँ, ठीक है। तो किस साइड से यहाँ पर आवाज़ आ रही है, यहाँ पर तो यहाँ पर इसका जो आवाज़ सुनकर मुझे लग रहा है कि यहाँ पर हमारा गियर ही खराब है, ठीक है। तो थोड़ा सा यहाँ पर गियर की तरफ से मैं खोलूँगा। ये देखिए, मैं ये वाला हिस्सा यहाँ पर ओपन कर दिया फ्रांस से। तो यहाँ पर देखिए, ये मेन यहाँ पर ये ड्राइवर रहता है और ये वाला गियर यहाँ पर खराब है, ठीक है। ये देखिए,
ये बेल भी ठीक है, लेकिन हमारा ख़राब है ये देखिए इसका यहाँ पर पूरी तरह से गियर यहाँ पर, ये देखिए किस तरह से, ये देखिए इस तरह से यहाँ पर पूरी तरह से यहाँ पर ये ख़त्म हो रखा है। इस गियर को हम चेंज करना है, ठीक है। तो दोस्तों इस गियर को मैं फटाफट से धुलता हूँ और उसके बाद इसको हम चेंज करेंगे, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा गियर जो यहाँ पर ख़राब है वो मिल चुका है। तो दोस्तों हमारा मेन गियर ख़राब हो रहा है, ये वाला हो रहा है। देखिए यहाँ पर इस तरह से ये वाला यहाँ पे हिस्सा यहाँ पर पूरी तरह से ख़त्म हो चुका है, ठीक है। तो दोस्तों ये देखिए ये सही है हमारा, ये ख़त्म हो चुका है। ये मैं पुराना से निकाला हूँ, ठीक है। कोई यहाँ पर पड़ा हुआ था प्रिंटर, उससे निकाला हूँ ये, ठीक है। तो हम इसी को चेंज कर देना है, ये हमारा ख़राब है। तो इसी वजह से यहाँ पर साउंड दे रहा था हमारे प्रिंटर ने। तो फटाफट से क्या करेंगे, हम सभी को इंस्टॉल करेंगे। और ये है, और दूसरा हमारा ये है, ये वाला है, ये वाला यहाँ पर साइड में लगेगा ये, ठीक है। ये साइड में, और ये रहा हमारा बेल के साथ में, ठीक है। ये बेल भी अभी तो नहीं चेंज करना पड़ेगा, ठीक है, कोई बात नहीं है। हाँ इसको पहले देखिए इसको डाल दिया, ठीक है। इसको डालने के बाद हम ये वाइट वाला गियर इधर से डालेंगे यहाँ पे, और इसको डालेंगे हम। देखिए इसको हल्का सा टाइट कर दूँगा, तो इतने इस तरह से यहाँ पर थोड़ा सा इस गियर को डालने के बाद हम क्या करेंगे, थोड़ा सी कवर को लगा देंगे, ठीक है।
ये देखिए फ्रेंड्स, में यहाँ पर सब कुछ लगा दिए, ठीक है। तो इस तरह से लगाने के बाद यहाँ पर फ्रेंड्स में यहाँ पर टेस्ट करता हूँ, आपको एक बार टेस्ट करता हूँ, ठीक है। पावर को लगाता हूँ, देखिए पावर ऑन कर दिए। अब यहाँ पर मैं ऑन करता हूँ, यहाँ पर ये देखिए बहुत बढ़िया यहाँ पर साउंड भी आ रहा है, सब कुछ यहाँ पर अच्छी तरह से यहाँ पर मूवमेंट हो रहा है, ठीक है। देखिए बहुत अच्छी तरह से यहाँ पर मूवमेंट दिखाई दिए। तो इतने होने के बाद यहाँ पर हमारा जो प्रॉब्लम था वो यहाँ पर सॉल्व हो चुका है, ठीक है। हमारा जो भी साउंड दे रहा था, जो भी यहाँ पर खड़गड़ाहट का साउंड था, ये इसके वजह से यहाँ पर आ रहा था, तो इसको मैंने चेंज कर दिया और हमारा ये प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है, ठीक है। तो फटाक से मैं एक बार यहाँ पर पैक करता हूँ, इसको प्रिंट करके दिखाता हूँ आपको, ठीक है। देखिए इस तरह से कर दिया। अब यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ पर पावर लगाता हूँ, ठीक है। पावर बंद करते हैं और देखिए अब ये कमांड भी दे देता हूँ, फ्रंट प्रिंट कमांड। एक प्रिंट कमांड भी दे दिया। यहाँ पर किस तरह का प्रिंट करता है हम देखेंगे।
देखिए प्रिंट कमांड में यहाँ पर ऐसे रोकना है। ये देखिए प्रिंट क्लियर है, क्लीन है, ठीक है। बहुत अच्छी तरह से यहाँ पर प्रिंट भी दे रहा है, ठीक है। तो दोस्तों आज के लिए इतने, नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलेंगे। जो भी यहाँ पर कड़कड़ाहट का आवाज़ यहाँ पर दे रहा था, साउंड दे रहा था, वो प्रॉब्लम यहाँ पर सॉल्व हो चुका है, ठीक है। आज के लिए इतने, नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलेंगे। जिस तरह का इस तरह का जितने भी वीडियो है दोस्तों प्रिंटर से रिलेटेड, वो सभी को हमारा चैनल में देखने को मिल जाएगा। तो हम उस चैनल को सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू सो मच।